ਚੰਨੀ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਦੇ ਰੋਡ ਮੈਪ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦਾ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੰਨਾ? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਕੁਰਸੀ ਨੂੰ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਵੱਲੇ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਕੁਰਸੀ ਨੂੰ ਚੰਬੜੇ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੀ ਉੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਕੀ ਕਰੂੰਗੇ? ਲੋਕ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਝੂਠ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜਦੋਂ ਮੰਨਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਸਪਾਈ ਸੀ, ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਰੱਜ ਕੇ ਕੋਸਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਅੱਜ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜਲਾਲਸਵੇ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜੰਡਿਆਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਡਿਆਲੇ 5 ਸਾਲ ਪਿੱਛੇ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਜੋ ਜੰਡਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਗੁੱਸਾ ਸੀ, ਇਹ ਇਸ ਦਰਦਾ ਮਾਰਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਇਹੋ ਬਾਬੇ ਕਲੇ 'ਚ ਕੀ ਹੋਊਗਾ? ਬਾਬੇ ਕਲੇ 'ਚ ਵੀ ਇਹੋ ਹਾਲ ਹੋਊਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਸਹੀ ਸੀ, ਕਾਨੂੰਨ ਜੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਹੀ ਸੀ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗੇ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਹਿੰਦਾ ਅਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸਹੀ, ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋਏ ਜੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਹੀ। ਜੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, 84 ਦੇ ਦੰਗਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਟੈਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਸਾੜਿਆ, ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ? ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ? ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਡੇ ਕਿੱਡੇ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਸਭ ਕੁਛ ਜਾਇਜ਼ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਪਾਰਟੀ ਬਦਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਸੀਟ ਨਾ ਮਿਲਣਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਜਾ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਉਲਟ ਫੇਰ ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਹੜੇ ਧੁਰੰਤਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਭਾਜਪਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚਲ ਗਏ, ਭਾਜਪਾ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਚਲ ਗਏ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਜਦੋਂ 20 ਤੋਂ 22 ਕੁ ਦਿਨ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰੋ ਪਾਓ ਪਾ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹਾਰ ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ, ਅਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ, ਆਮ ਚਿਹਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਲਏ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਸੀਟ ਦੀ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਸ ਸੀਟ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਮੇਰੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੁਸੀਂ ਤਸਵੀਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋਗੇ, ਇਹ ਬਾਬੇ ਬਕਾਲੇ ਦੀ ਸੀਟ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਾਬੇ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜਲਾਲ ਉਸਮਾਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੰਨਾ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛਾਲ ਮਾਰੀ, ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਹਮਖਿਆਲੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਭਾਜਪਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲ ਗਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਹਲਕੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਊਗਾ ਇਹਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਤਿੰਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਸੀਟ ਸਾਡੀ ਆ। ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੰਨਾ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝ ਕਰਦੇ ਵੀਰ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਐਰਕਾਂ ਵਾਲੀ ਸੀਟ ਤੁਹਾਡੀ? ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਜੀ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਪਿਛਲੇ 20-25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਚੱਲੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵਜੋਂ ਪਿਆਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹਲਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦੇਣ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਅਚਾਨਕ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣ ਦਾ ਟਿਕਟ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਜਾਣਾ ਪੈ ਗਿਆ? ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ, ਟਿਕਟ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਸੀ, ਟਿਕਟ ਦਾ ਤਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹਲਕਾ ਹਰਗੋਬਿੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਭੇਜਤਾ। ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਪਰ 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਬਣਾਉਣੀ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ, ਚਲੋ ਜੋ ਜਿੱਤ ਹਾਰ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੀ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਗਏ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਆ ਉਹ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰਕ ਸਾਂਝ ਬਣੀ ਆ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮਾਨ ਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਲੀਡ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, 8 ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ, 2 ਵਾਰੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਲੀਮੀਟੇਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਹਲਕੇ ਚੇਂਜ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਤ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ 26 ਸਾਲ 9 ਮਹੀਨੇ 13 ਦਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕਰੀ, ਉਸ ਧਰਤੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਕੇ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ 5 ਸਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਲਾਸਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜੰਡਿਆਲਾ ਗੁਰੂ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਮਜੀਠੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹਲਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਆ, ਅਤੇ ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਰਨੀ ਆ, ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਨੀ। ਕਿਵੇਂ ਹੁਣ ਬੀਜੇਪੀ 'ਚ ਰਲ ਕੇ ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੂਗਾ ਹੁਣ ਵੀ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਹਲਕੇ?
मैं जिवें पहला हलका बाबा बकाला साहब खडूर साहब के लोगों की सेवा करता रहा उस तरह हुण भी इन्हां लोगों की सेवा करता रहा। सरकार कोई भी बने ना बने, मैं MLA बना ना बना, उस गल नाल मैनूं कोई लेना देना नहीं। मैं तां इत्थों दे लोगों के दिलों के वसदा, मैं लोगों का सेवादार हाँ। जिन्नी भी मालिक सानू सेवा बख्शूगा असी तन मन दे नाल असी लोगों की सेवा करांगे। सानू कोई पार्टी दे नाल नहीं कि असी पार्टी वो जॉइन कर लई जां ओह जॉइन कर लई, असी लोगों की सेवा करनी चाहुंदे आ। उस पार्टी चल गया जिद इस टाइम के उत्ते सियासी विरोधी आ अकाली दल, तो तुम अकाली दल के सिपाही से इस टाइम तुम कह रहे कि BJP के सिपाही बन चुके हो, सियासी विरोधी आड़े आपस में सियासतों का विरोध तो चलता रहिंदा जी। ये तो असी तो मैं जिवें पहला बेनती की असं तो लोगों की सेवा करनी है, चाहे किसी पार्टी रह के करिए। असी लोगों समर्पित हाँ, अपना जीवन लोगों समर्पित कर दिता, बस लोगों की सेवा करनी आ, पार्टी चाहे कोई भी हो। विरोधी से थोड़ा समा पहले की गल करते हैं तो यह पार्टी के उत्ते जो आप दिल्ली के बॉर्डर की गल करिए तो बहुत ज़्यादा तंज कसे जाते, खास करके जो मुख्यमंत्री तो लैके उपर तक सीटों की गल करिए कितने की गल करिए उत्ते हर एक राणी कोसया, बेशक सजाते नहीं चढ़न दिता गया। तुम उस पार्टी लेव कि तुम्हें ये आवाम जी आम लोग आए प्यार देने कि तुम BJP रल गए? असी लोगों समझा रहे हैं जी, जिवें मोदी साहब ने चलो बिल लिया, उन्हों का मन से कि मैं किसानों की आमदन दुगनी करनी है, किसानों उत्ते लैके जाना, किसानों नहीं चंगा लग्या। मोदी साहब ने वो बिल वापस लैके तो लोगों तो माफ़ी भी मंगी आ कि मैं लोगों समझा नहीं सकिया, किसानों समझा नहीं सकिया, तो मैं ये जिहड़े बिल वापस लैना तो नाल हाथ जुड़ के माफ़ी भी मंगदा। जे आप थोड़ी जी पिछे झात मार लीए असी बड़ी छेती भुल जाने। मोदी साहब की जे गल करते जी साढ़े उत्थे इन्ने बंदे जिहड़े शहीद हो गए, ठीक है असी भी उस गल नाल सहमत हाँ कि माड़ी गल हुई है, पर जे उस बंदे ने एडा वड्डा देश का प्रधानमंत्री होवे ते एडी फराख दिली होवे कि माफ़ी मंगी होवे। जे दूजे पासे कांग्रेस पार्टी की गल कर लीए, 84 दे दंगियां की गल कर लीए, दरबार साहब ते अटैक की गल कर लीए, साढ़े बच्चियां नू साढ़े नौजवानों गलां दे विच टायर पा पा के साड़िया, गोलियां मारियां, दरबार साहब साडा इन्हां ने ढह ढेरी कर दिता, किसी एक भी कांग्रेस पार्टी के लीडर के मूँह चों एक भी शब्द निकलिया होवे कि माड़ी गल हुई है, कदे किसी ने माफ़ी मंगी? अज उन्हां किड्डे किड्डे अहुदियां ते बिठाया जा रहा। मैं तो मोदी साहब का यह भी धन्यवाद करदा कि उन्होंने आके अज जगदीश टाइटल वर्गे जिहड़े बंदे आ फड़ के अंदर दित्ते ने। यह तो सानू सोचना चाहिए ना कि चलो ठीक है जे BJP ने कोई लियांदा सी उन्हें ही सिरे चढ़ चकिया बिल, पर उन्होंने माफ़ी तो मंग ली है कि ना, असी जे कोई गलत काम किया तो असीं उहदे वास्ते माफ़ी मंगते हैं। जो मन्ना अकाली दल का सिपाही से मोदी रज के कोसिया होगा, अज मोदी साहब कहा जा रहा? नहीं, असी तो कदे भी कोई यहोजी कोई बाली गल नहीं की कि मोदी साहब कोई गलत नहीं, तो कहने मोदी साहब ने जो पंजाब लगते कानून सही से कानून जे असी तो कहने से सही से, जे नहीं किसानों चंगे लगे अकाली दल कहता अजे भी नहीं ना सही, तुम अकाली दल तो होने साइड से हो अकाली दल असी यह भी गल मान लें कि नहीं सी सही, तो फिर उन्होंने मोदी साहब ने वापस ले लिया, नाल माफ़ी भी मंग ली, तो होर आप चाहते कि बिल वापस होने चाहिए ने, तो उन्होंने वापस ले लेने। समझाओगे तुम किसानों दोबारा बिल लिया फिर कोशिश की जाऊगी? नहीं, असी तो कहने मोदी साहब कह रहे हैं कि हूँ मैं जे गांह कोई गल करूँगा कोई बिल लियाँगा तो पहला किसानों के नाल सलाह की जाऊगी, दसो तुहानू की चंगा लगता, जो किसान चाहणगे उन्हां दी सलाह दे नाल गांह जिहड़ा वा कोई फैसला लिया जाऊगा। मोदी जी दी पंजाब फिर उन्हें किवें वेखदे आ? दोबारा ऐलान कर दिता वैसे उन्होंने पंजाब च आउण दा पहली फेरी, असीं तां इह गल कहने जिहड़ा फिरोजपुर उन्होंने आउणा सी उन्हां दी रैली नूं रोकणा बड़ा गलत गल सी। रोकिया किन्ने? रोकिया किसानों ने, किसानों नहीं सी चाहिए, कहते असी नहीं रोकिया, तुहाडे सामने ही आ जी, तुसीं वीडियो देखिया की कुछ होया, मंदी भाषा भी बोली गई। ये तो एक डेमोक्रेसी आ, हर एक नूं अपनी गल कहण दा अधिकार आ। मोदी साहब उत्थे आउंदे ते पंजाब दा कुछ ना कुछ भला करके जांदे, बड़े उन्हां दे मन दे विच चाह सी कि मैं उत्थे जा के पंजाब दे भले वास्ते ऐलान करके आवां, किसानों के करजे माफ़ करके आवां, इन्हां दीआं लिमिटां माफ़ करके आवां, होर पता नहीं पाकिस्तान नाल बॉर्डर खोलण दी वी गल उन्हां दे मन च हैगी सी, जिहड़ा कि खुल सकदा सी, उन्हां ने कहा कि असीं बॉर्डर जिहड़ा वा इहनूं खोलणा व्यापार वास्ते खोलना, तो पंजाब का बड़ा वड्डा भला होना सी। ये तो अज साडे पंजाब दे किसान जिहड़े ने जिहड़े आम किसान ने वो कह रहे हैं कि जिहड़ा वा उत्थे मोदी साहब नूं रैली करन देनी चाहीदी सी, उहदे नाल पंजाब दा भला होना सी, पंजाब दी डेवलपमेंट सी। जिहड़े तुसीं किसान कह रहे जिहना रोकिया, आ तुहाडे सामने किसान देख लो, सरदार गुरदेव सिंह जी साडे नाल खलोते ने, जिहड़े कि संघर्ष दे विच 6 महीने उत्थे रह के आए ने, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕੁਝ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਫਿਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪੈਕੇਜ ਦੋਗੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ? ਇਹ ਤੇ ਹੁਣ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਕੇਜ ਦੇਣਾ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਆਸ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜੋ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਗੇ ਸਾਨੂੰ।
आ तुसीं इन्हां नाल गुरदेव सिंह ने साडे एक सफल किसान भी ने ते किसानी संघर्ष दे विच भी अपना बड़ा वड्डा योगदान पाया। असीं भी पाउंदे रहे जिथे किते भी सानूं कोई ग्राही दी गल आ, कोई फंड दी गल आ, कोई बंदे भेजण दी गल, असीं भी उत्थे भेजदे रहे। मोदी साहब ने एक गल जानदे भी कहती कि दस दिओ अपने मुख्यमंत्री नूं बच के आ गया, की खतरा की सी पंजाब दे विच उन्हां? खतरा वो भी तुहाडे सामने ही है जी, उत्थे एक सिक्योरिटी का नहीं, एक PM आया होवे, ये पंजाब वाले उहदी सिक्योरिटी का इन्ना प्रबंध कर सकते होण, ते इहदों माड़ी गल होर दसो की हो सकती है? प्रोटोकॉल के आधार पर जो चन्नी जी ने अगले दिन लिस्ट जारी करती थी, कहिंदे प्रोटोकॉल तो इस तरह बनया होया सी कि सारिया थावां दे उत्ते मोदी साहब ने हैलीकॉप्टर राही जाना सी, अचानक सारा बल दिता जांदा। ये तो तुहाडे सामने, ये तो सरकार पंजाब की जिम्मेवारी बनती सी कि जे उन्हां नूं देखदा सी कि किसानां ने आ रस्ता रोकिया, उन्हां वास्ते कोई होर डिवाइड कर देंदे, उधरले पासों दी निकल सकदे सी। ये तो पंजाब सरकार की जिम्मेवारी बनती सी ना कि असीं उन्हां दी सिक्योरिटी का प्रबंध करिए, ये नहीं कर सके। ये भी नहीं सी चाहुंदे कि मोदी साहब आण के इत्थे कोई ऐलान करन ते इत्थे BJP का जिहड़ा वा उह झंडा उच्चा होवे, ये भी इत्थे तुहानूं पता पार्टीबाजी करके उन्होंने, कांग्रेस ने भी एक गल जिहड़ी ने कहिंदे कुर्सियां खाली सी, शायद इंटैलीजेंस की रिपोर्ट चल गई होवे ते कुर्सियां खाली वेख के पिछे वापस चल गए। ये तो असीं भी सारा कुछ देखिया जी, TV चैनलों पर देखिया, प्रेस देखिया कि सैकड़े बसों के काफले सी ते वह रोके गए, तो मोदी साहब वालों ये हदायत सी किसी नाल झगड़ा नहीं करना, जे तुहानूं कोई रोकदा उत्थे ही रुक जाओ, अपना उत्थे ही तुम प्रोटेस्ट करो। रोके कितने गए थे? क्योंकि असं भी उत्थे ही सी जी, मैं तकरीबन साढ़े 3 टीम बड़िया सड़कों पर असं देखे जी, TV चैनल राही, मोबाइल फोन पर सानू देखे गए हैं कि सैकड़े बसों के काफले जोड़े आ उत्थे रोके गए हैं। की करोगे पंजाब वास्ते? मान लो जे अकाली दल जो नहीं हो सकिया, कांग्रेस जो नहीं हो सकिया, आम आदमी पार्टी भी दिल्ली तो वड्डे ऐलान कर रही है, केजरीवाल खास करके गरंटियां दे रहे, तुम की दोगे पंजाब नूं? असी तो बड़ी वड्डी आस रखते हैं कि सेंटर गवर्नमेंट, सेंटर के BJP की सरकार, सेंटर एक समुंदर, उतों असी जो भी पंजाब की डिवेलपमेंट वास्ते सानू जो हल्कों के मंग उठूगी, जो इतने लोड़ आ, वो असी सारा कुछ करके सेंटर गवर्नमेंट तो लैके आवेंगे। वो तो वह सानू आस आ कि मोदी साहब का भी दिल जड़ा वा वो पंजाब नू डिवेलप करने वास्ते लग्या होया वा, तो असी वो तो वह कोशिश करांगे कि असी पंजाब की डिवेलपमेंट वास्ते काम करिए। उस समुंदर चों पंजाब नू की आस आ वैसे, जिहड़ा कि तुसीं केंद्र का समुंदर कह रहे? मैं क्या बड़िया बड़िया सानू आसा वा, आ तो तुसीं इस गल माफ़ी की आस हैगी उन्होंने करके जाने से जी, जे फिरोजपुर रैली च मोदी साहब उत्थे आउंदे उन्होंने करन दिंदे, करजे माफ़ करने से, लिमिटा माफ़ करनिया सी, पंजाब वास्ते पता नहीं होर किड्डा कि वड्डे उन्होंने पैकेज दे के जाने से। होर कदों पैकेज आ सकते वैसे तुहानूं की आईडिया? मोदी साहब का प्रोग्राम शायद बन रहा 7-8 तरीक का, वेखो सानू आस आ कि मोदी साहब दरिया दिल ने, उन्होंने कोई इस गल नहीं कि उत्थे उन्होंने रैली नहीं कर दी, उन्होंने विरोध होया, फिर भी उन्होंने मन के पंजाब प्रति प्यार आ, सानू आस आ कि पंजाब नू वध तों वध पैकेज जिहड़ा वा उह देणगे। बबकाले दे विच आ जाइए, बबकाले च किवें दा इस टाइम रुझान आ? क्योंकि मनजीत सिंह जिहड़ा लगातार बबकाले विच रहा, इस टाइम के उत्ते विरोधी धिर चल गया वा, खास करके अकाली दल की गल करिए, अकाली दल तो विरोधी हैगे, कांग्रेस भी पूरा जोर अजमाई कर रही है, तो आम आदमी पार्टी के भी पूरी जोर अजमाई की जा रही। सानू लोगों पर बड़ी वड्डी आस है जी, क्योंकि असी इत्थे पोलीटिकली तौर पर नहीं, एक परिवार के तौर पर विचरे हैं, लगातार पिछले 25 सालों तो इत्थे हल्के दे लोगों के नाल साडा एक परिवारक वांगू नाता जुड़िया, अज सानू उही परिवार वांगू जिहड़ा प्यार आ उह मिल रहा। अज भावें पार्टी असी BJP दे विच शामिल होए आ, ते सानू लोगों तो उस तरह प्यार मिल रहा, अज खास करके जिहड़ा साडा SC भाईचारा वा, उहनां दे मनां दे विच एक बड़ी वड्डी रोस भी आ, विरोध भी आ कि उन्होंने साडे भाईचारे का जिहड़ा आगू सी उन्हूं इन्हां ने धोखा दिता, टोया दिता, एंड ते आण के जिहड़ा वा उन्हूं ये ना कीती आ टिकट वल्लों, ते उन्हूं जिहड़ा इन्हां ने धोखा दिता, अज असीं भरा दे नाल खड़े हाँ, पार्टी पद्धर तो उपर उठ के भी असीं भरा दे नाल खड़े हाँ, असीं इन्हां नूं दस दांगे कि जे अकाली दल वालों ने नहीं उन्हां नूं सेवा करन दा मौका दिता, भावें साडा भरा अज BJP दी चल गया, असीं भरा दे नाल, अज लोकां दी जिहड़ी पिंडां चों इह आवाज़ आ रही। बलजीत सिंह जलाल समां मेरी गल होई सी ते उन्होंने कहा कि जदों टिकट मिली खास करके तुहानू उदों मैं ते विरोध तां नहीं कीती, अज मेरे भरा नूं क्यों विरोध तां करनी पै गई, टिकट ही मिल गई सी मैनूं फिर की हो गया? टिकट तो उन्हूं तां कहिंदे सी कि तूं जंडियाले अगे 5 साल रहा, तूं जंडियाले जाके लड़, मैं तां बाबा बकाला साहब च सेवा की, मैं हक ते हथ मार के कहना सी हाई कमांडर नूं कि मैं तुहानूं बाबा बकाला साहब जित के दूंगा, जे मैं नहीं जित के दिंदा मेरे को एफीडेविट ले लो, मैं गां नहीं इलैक्शन लड़ूंगा। तो ये बलजीत सिंह जलाल सिंह नूं की हुंदा सी कि जंडियाले क्यों नहीं गया, क्योंकि जंडियाले 5 साल पिछे रहा, तो जो जंडियाले दे विच लोकां ने इनू इहदा हाल करना सी, जो लोकां ने इहदे प्रति गुस्सा सी, इस दर्दा मारे नहीं उत्थे गया, तो हुण इहदा इत्थे भी बाबे बकाले च की होऊगा, बाबे बकाले च भी इहो हाल होऊगा, चौथे नंबर पर आऊगा, इतने मेरे को लिखा लो
जंडियाले दी किहड़ियां कमियां सी जिहड़ियां बलजीत को रह गईयां उहनूं वापस सीट फिर तुसीं दे तुहाडी पार्टी क्योंकि पहली पार्टी गल करदे आ उह फिर उहनूं सीट नवाज पार्टी ने सोचिया पता नहीं सानूं ते समझ नहीं लगा कि हाई कमांड ने की सोचिया कि उह सीटां नहीं सी जितनियां चाहुंदे जीती हुई सीट जिहड़ी आ इक बच्चे बच्चे की जबान ते कि जे इह सीट मनजीत सिंह लड़दा ते उह जितदा ते जे होर किसे नूं दिंदे चाहे बलजीत नूं दे देण ए बी सी किसे नूं वी दे देण इह सीट अकाली दल नहीं जित सकदा एक रंज हैगा मेरे मैं दसा तेनों कि उन्होंने कहा कि जो मैं यदा विरोध नहीं किया फिर मेरा विरोध मेरे भरा क्यों कर कदों मैनू उन्हें मेरा विरोध नहीं किया तो कदों मेरे नाल तुरिया सी मैनू तो पता नहीं कदों जे सानू 2012 दे विच सीट मिली वो जंडियाले लड़दा सी मैं इत्थों लड़दा सी ना उन्हें मेरा कोई गल की ना असी की गल तो हुण दी आ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਰੋਸਾ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਸਿੱਟੇ ਜਿਹੜੇ ਭੁਗਤਨੇ ਪੈਣਗੇ ਲੱਗਦਾ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਚਲ ਜੂ ਬਲਜੀਤ ਫਿਰ ਤੇ ਜਾਊਗਾ ਜੀ ਬੀਜੇਪੀ ਬਾਬਾ ਕਾਲੇ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪ
जोश आ कि सानू कोई कुरबानी भी देनी पे कि मनजीत सिंह अं तेरे वास्ते कुरबानी देने वास्ते भी तैयार हैं। 10 साल राज भाग रहा अकाली दल का, तो नशे की गल हुंदी सी, अज भी जो पिंडा च विचरदे आ ना, 5 साल कांग्रेस के भी लंघ गए हुण, अजे भी जो पिंडा जाने अजे भी नशे की भरमार आ, अजे भी कहा जाता कि नशे उस तरह वेखते हैं, कितने कमियां रह गई रुजगार की जो गल करते हैं, रुजगार कैप्टन साहब ने भी कहा कि घर घर नौकरी मिलेगी, मिले कुछ नहीं। असी तो अपनी जी सहु दे सकते हैं कि जदों असी इत्थे जिम्मेवारी सी साडे कोल, मैं इत्थों तक अपनी अपने परिवार की सहु खा के दस सकदा कि कदे भी किसी नशे वाले की किसी चोरी वाले की सिफारिश की हो तो मैं वह देणदार हूँ। असी हमेशा ही नशे के खिलाफ रहे हैं, अज भी नशे के खिलाफ हाँ, तो कल भी नशे के खिलाफ। अकाली दल कोसया जाता ना, कहते कि अकाली दल चिट्टे का गढ़ रहे हैं, तो खास करके हूँ भी 5 साल, यही कि वही गल करिए, हूँ भी 5 साल उही काम हो रहा हल्के असी तकरीबन पंजाब के 70 हल्के अकाल चैनल घूम चुका, तो 70 हल्कों चु आवाज़ आई है कि नशा बहुत जोर। मैं तो उन्होंने बेनती पहले भी यो की है कि मैं अपनी सहु दे सकता कि मैं नशे के खिलाफ हाँ, मैं होर किसी बारे नहीं कुछ भी कह सकता कि कोई किसी के नशे के खिलाफ है कि वो हक च आ, मैं अपनी सहु दिना कि मैं नशे के खिलाफ। रुजगार वास्ते नौजवान पीढ़ी साड़ी जी बाहर प्रवास कर रही है, किहो जिहा पैकेज लैके आओगे? पूरी कोशिश करांगे, मोदी साहब नूं बेनती करांगे, हाई कमांड नूं बेनती करांगे कि साडा खास करके पंजाब दे जिहड़े साडे नौजवानां दा रुझान जिहड़ा वा उह बाहर वाले पासे नूं होया, ते वध तों वध इत्थे इंडस्ट्री दा प्रबंध किया जाए, इत्थे बेरोजगारी जिहड़ी आ उहनूं घटाया जाए, लोकां नूं जिहड़ियां नौकरियां साडे नौजवानां नूं दित्तियां जाण, पूरी कोशिश करांगे। सुखबीर जी ने कहा कि जिहड़ा बाहर नौजवान साडा जाऊगा धी होवे पुत होवे 10 लाख रुपया देवांगे, रुजगार इत्थे चाहीदा जां बाहर जाके? नहीं, रुजगार तो सानूं इत्थे चाहीदा, असीं चाहुंदे आ कि साडे बच्चे इत्थे नौकरियां इत्थे करन, इत्थे उन्हां नूं नौकरी मिले, बाहर जाके भी मैं काफ़ी दुनिया दे विच घूमिया, जो उत्थे साडे बच्चे कुछ आ जिहड़े कितें सैटल हुंदे ने, नहीं तो उत्थे बहुत बुरी हाल आ, बाहर भी कोई एवें नहीं कि बाहर उत्थे झाड़ू फड़िया कि वो जिहड़े पैसे उत्थे हुंजी जांदे ने, बड़े उत्थे स्ट्रगल करना पैंदा, जे उहदी उत्थों नालों असीं इत्थे अद्धी मेहनत भी कर लईए, मैं समझना कि इत्थे सानूं वधिया जिहड़ा वा ओह रुजगार मिल सकदा। चन्नी ते सिद्धू जी दे रोड मैप नूं किवें वेखदा मनजीत सिंह मन्ना? उन्हों का तो तुम्हें पता ड्रामेबाजी है जी, वो खिलाफ़ बोली जाता, वो खिलाफ़ बोली जाता, वो तो अपनी वो कुर्सी में पे ने कि मैं मुख्यमंत्री बनना, वो कहता मैं मुख्यमंत्री बनना, उन्होंने पंजाब की डिवेलपमेंट वाले कोई ध्यान नहीं, वो तो अपनी कुर्सी में चंबड़े हुए हैं कि मैं बन जा, कहता मैं बन जा, अज तुम देखे होना जाखड़ साहब का बयान आया, वह कहता जो वोटा पैनू 42 पूजे 16 पू 2 पो मुख्यमंत्री बन गया, वह कुर्सी की दौड़ च लगे आ, पंजाब की डिवेलपमेंट वाले नहीं उन्होंने कोई ध्यान है। केजरीवाल दी गरंटियां भी कितने कितने पंजाब की सियासत में फर्क पा रही हैं, की लगता तो? सारे झूठ बोलते हैं जी, इन्हें भी बड़ा वड्डा झूठ बोलिया, इहदा हुण जो गल्लां कर रहा कि दिल्ली दे विच भी ये दे रहा किसी नूं, दिल्ली दे विच ते उह कुछ कर नहीं रहा जिहड़ा आण के साडा कहिंदा पंजाब दे विच करूंगा। लोग बड़े सियाणे ने जी, अजकल लोग बड़े अवेयर हो गए ने, हर गल समझते हैं कि ये जिहड़े लोग आण के साडे कोल झूठ बोलते ने, अपनी उत्थे दिल्ली दे विच ते कुछ कर नहीं सकिया ते इत्थे आण के की करूगा, लोग बड़ी चंगी तरह समझते हैं। लोग केजरीवाल को भी हुण उहदे झूठ नूं पसंद नहीं करते। सुनहरा पंजाब दीआं बीजेपी गल्लां करदी आ, किहो जिहा सुनहरा पंजाब लैके आओगे जिहदीआं कि पिछे गल्लां हुंदीआं सी, पंजाब नूं सोने की चिड़ी कहा जांदा सी, कहिंदे सियासतदान ही खा गए, वैसे बेशक तुसीं वी इक वड्डे सियासतदान हो, पर सियासतदान दा तंज भी लोग बड़े करदे, कहिंदे सियासतदान ही साडे नूं सा गए। उह ते चलो उहनां दी गल तुहाडी मैं गल नाल सहमत हाँ, पर गल ते जो भी होणी आ पैसे नाल होणी, जे कोई डिवेलपमेंट होनी है, कोई इंडस्ट्री इत्थे होनी है, पैसे का प्रबंध होगा तो ही कर सकेंगे, तो
असी ये गल कहने कि जे सेंटर गौरमेंट का निगाह सवाली हो सारा कुछ पंजाब दे विच हो सकता, पंजाब डिवेलप कर सकता, पंजाब दे विच डिवेलपमेंट हो सकती है। लास्ट विच बबगला सीट नूं कैसे वेखते हैं, बलजीत सिंह जलाल उस्मावा भलाईपुर जी आ, टोंक साहब आ, नाल मनजीत सिंह मन्ना। मैं तो गुरु महाराज सच्चे पातशाह दे अगे अरदास करदा कि साढ़े इन्हां वीरां दी कृपा दे नाल, इन्हां दे सहयोग दे नाल असीं ये जिहड़ी सीट जित के बीजेपी की झोली दे विच पावांगे ते कोशिश करांगे कि जिवें पिछले 15 साल लगातार इत्थे हल्के की सेवा की आ, आने वाले समय से भी इसे तरह इन्हां दे वीरां दी सेवा करते रहूँगा। मैं जिवें पहला बेनती की सी कि मैनूं MLA बन का कोई शौक नहीं, मैं 3 वारी MLA बन के वेख लिया, चीफ पार्लीमेंटरी सैकटरी भी बन के वेख लिया, पर मेरा जिहड़ा ध्यान आ, मेरा दिल आ, मेरी सेवा जिहड़ी आ उह इन्हां वीरां दे चरणां दे विच आ। कोशिश करूँगा कि जिनी भी मेरी जिंदगी रहिंदी आ, भावें जिन्ना चिर भी आ, वह मैं हलका बाबा बकाला साहब की सेवा करूँगा। कुर्सी नूं चंबड़ जांदे आ लीडर, 3 वारी तुसीं जिते सी, आर की छड्ड दिंदे उहनूं, की लगदा सी कि चंबड़ना जरूरी सी? नहीं, मैनूं कुर्सी दी, मैं तुहानूं पहलां बेनती की, मैं 3 वारी MLA बन के देख लिया, क्यों नहीं छड्डी यार? मैं तो सेवा करन डिया, मैं तो तुहानूं बेनती की आ कि मैं सेवा करनी है। ये तो गुरु महाराज सच्चे पातशाह ने कृपा करनी है, किन्नी कि साढ़े तो सेवा लैनी है, कितने बढ़ा के सेवा लैनी है, असी तो सेवा करनी है। प्यार हो जाता वैसे लीडर कुर्सी ना कुछ छड़न जी नहीं करता लगता, की लगता तुम्हें? कुर्सी वाली तो ये कोई गल नहीं, गलत मैं तुम्हें बेनती करना, असी सेवा ता ही कर सकेंगे जी साढ़े कोई पावर होगी, जो पावर होगी तो फिर सेवा असी लोगों की करा जी, तो जे असी घर बैठे वेले उ फिर इन्हों वर्गे ही असी भी हाँ, तो फिर असी इन्हों की दे सकेंगे जी? जे सानू कोई महाराज कृपा करे कोई ताकत मिलेगी, साढ़े हाथ के कोई कलम की ताकत आऊगी तो वो कलम असी ता ही वरत सकेंगे, तो ये भरावा जे कुर्सी पर बिठाउणगे मालक कृपा करूगा कुर्सी पर बवेंगे कितने ताकत आऊगी, तो वो इन्हां भरावां की सेवा वास्ते वरती जाऊगी, अपने निजी मफाद वास्ते नहीं। सर मनजीत सिंह मन्ना खास करके बाबा बकाले तो जिहड़े कि BJP दे चले गए, तो BJP दा गल उन्होंने की हैगी कि जे साडी सरकार बनती आ, खास करके बाबा बकाले सीट तो कहिंदे कि असीं BJP की झोली पावांगे जे सरकार बनती आ, तो फिर खास करके केंद्र सरकार नाल एक वधिया रिलेशन पंजाब की सरकार ही होगी, तो असीं एक चंगा कर सकते हाँ, एक डिवेलपमेंट चंगी हो सकती आ। वेखते हाँ 2022 की इलैक्शन दे विच थोड़े दिन रह गए आ, सरकार किहदी बनती है तो आउणा समय दसूगा, पर जे सियासी पार्टियां की गल करिए तो उल्ट फेर बहुत हो रहे हैं। उल्ट फेर दे विच ही वेख सकते हैं कि मनजीत सिंह मन्ना जिहड़े कि अकाली दल नूं खास करके मां पार्टी कहिंदे सी, इस टाइम BJP दी चल गए आ, तो जे गल करिए BJP दी तो कई धनाड़ जिहड़े उहदे विच आ रहे आ, कई धनंतर नेता भी आ रहे आ, पर सीटां दी जदों गल करदे आ तो किते ना किते तिकोणी टक्कर आ, बड़े वड्डे फैसले जिहड़े आउण लई आवाम करूगी, किहड़ी सीट किहदी झोली पैंदी आ, ये 20 तो बाद दे विच जिहड़ी 10 तरीक खास करके 10 मार्च आउणी उदों ही पता लगना वा, पर सारिया पार्टियां इस टाइम के उत्ते पंजाब ते जरूर निगाह टिकाई हैगी आ कि खास करके पंजाब दे विच CM अकाली दल कहिंदा मेरा होगा, कांग्रेस कहिंदी मेरा होगा, आम आदमी पार्टी कहिंदी मेरा होगा, तो BJP भी कहिंदी कि साडा CM चेहरा एर कि साडा ही होगा। वेखदे हां 10 तरीक नूं की रिजल्ट आउंदा वा, 20 तरीक नूं आवाम जिहड़ी हैगी आ कित्थे मोहरां लाउंदी है।